How are you all? Hope you all are doing good. And here I am with my next lesson, lesson number 9, that is demonstrative pronoun. In our previous lesson, we discussed our first type of noun, that is personal pronoun, right? In our previous lesson, lesson number 8, we discussed about personal pronouns. And in this lesson, lesson number 8, we are going to do demonstrative pronoun. We are going to do demonstrative pronouns. Now, what are demonstrative pronouns? Demonstrative pronouns, kya hote hain? Demonstrative pronouns are those pronouns that points out to a particular noun in the sentence, right? Demonstrative pronouns वो होते हैं जो हमारे sentence में एक particular noun को point out करते हैं, right? जैसे this, that, these and those. These are demonstrative pronoun, right? This, that, these and those. These are demonstrative pronouns. So demonstrative pronoun means जो हमारे sentence में particular noun को point out करते हैं, right? जो हमारे sentence में particular noun को point out करते हैं, those are called demonstrative pronouns. Those are called demonstrative pronouns. Right, again I am telling you, demonstrative pronouns are those pronouns which point out to particular nouns in our sentences. जो हमारे sentence में अगर हम किसी particular noun के बारे में point out कर रहे हैं और उसको उस noun को replace करके pronoun का use कर रहे हैं वहाँ पर, तो वो हमारा pronoun होगा demonstrative pronoun. और इसके examples हैं this, that, these and those, right? This, that, these and those. These are our demonstrative pronouns. These are our demonstrative pronouns, right? Now let me give you some example. For example, this computer is new, right? This computer is new. That computer is old. This computer is new. That computer is old. For example, ye board jo hai, suppose karo ye computer hai, right? This is a computer. So I'm saying this computer is new. That computer is old. अब यहाँ पे difference क्या है? This और that दोनों ही demonstrative pronouns हैं. This and that both are demonstrative pronouns. दोनों ही demonstrative pronouns हैं. एक दूसरा, दोनों ही singular nouns की जगह पर use होंगे. दोनों ही singular nouns की जगह पर use होंगे. This and that will be used for singular nouns. दोनों ही singular nouns की जगह पर use होंगे और दोनों ही demonstrative pronouns हैं. लेकिन दोनों में difference क्या है? I said this board is new. That board is old. मैंने example पहले computer का दिया था. Suppose this is computer. This computer is new. That computer is old. Right? मतलब कि अब मैंने इसको this क्यों बोला है? यहाँ पे this क्यों लगाया है? क्योंकि ये मेरे नजदीक है, right? और वहाँ पे दूसरे sentence में that क्यों लगाया है? That computer is old. वो मुझसे थोड़ा दूर है. That computer is far from me and this computer is near to me, right? That computer is far and this computer is near. So ये difference है. दोनों में दो similarities हैं. दोनों ही demonstrative pronoun है. This भी demonstrative pronoun है and that भी. This and that both are demonstrative pronouns. Both will be used for singular person. Both will be used for singular persons. Both are demonstrative pronoun. लेकिन दोनों में difference क्या है? This use होगा जो चीज हमारे पास में है और that use होगा जो चीज हमारे से दूर है. That use होगा जो चीज हमारे से दूर है, right? जैसे मैंने अभी आपको example दिया था computer का. Next example is this dog is small. That dog is big. This dog is small. That dog is big. अब यहाँ पे जो मैंने दोनों this और that अभी बताया, दोनों demonstrative pronouns हैं. दोनों को मैं singular के साथ use कर रही हूँ. मैंने dog बोला है, dogs नहीं बोला है, plural का use नहीं किया है, right? So this dog is small. That dog is big. तो यहाँ पे this and that both are used with singular noun. I have used singular noun in my sentence. मैंने dog बोला है, dogs नहीं बोला है, singular noun का use किया है. So both this and that here are used with singular nouns. Both are demonstrative pronoun. पर एक sentence पे मैंने this क्यों लगाया है? क्योंकि वो dog जो है वो शायद मेरे पास में है और दूसरा that dog is big. वो मुझसे थोड़ा दूर है.
राइट, तो वहां पर मैंने दैट लगाया है. सो आई होप द डिफरेंस इज क्लियर टू यू. दिस एंड दैट बोथ आर डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस, बोथ आर यूज विद सिंगुलर नाउंस, राइट. But the difference is this is used with the nearby things, and those that will be used for the far away things, right? That will be used for the far away things. Okay, that will be used for the far away things. Now, next is these are my books. Those are your books. These are my books. Those are your books. So. बुक्स, बुक्स क्या है, प्लूरल है यहाँ पर. बुक्स क्या है, प्लूरल है, राइट. सो प्लूरल के साथ हम दिस एंड दोज लगाते हैं. अभी पहले दीज एंड दोज लगाते हैं, पहले हम कर रहे थे दिस और डैट की बात. दिस यूज होगा सिंगुलर के साथ, डैट भी यूज होगा सिंगुलर के साथ, राइट. दिस यूज होगा पास की चीजों के लिए, डैट यूज होगा दूर की चीजों के लिए. लेकिन अब हम आ गए हैं दीज और दोज में. दीज और दोज They are also demonstrative pronouns, but these and those will be used with plural nouns. These or those जो हैं वो plural nouns के साथ use होंगे. Plural मतलब एक से ज़्यादा की जब हम बात कर रहे हैं, एक से ज़्यादा nouns की जब हम बात कर रहे हैं, वहाँ पर हम these and those use करेंगे. तो अभी मैंने आपको example दिया था, these are my books, those are your books, right? Books बोला है मैंने, s लगाया है, तो plural की बात कर रहे हैं हम, एक से ज़्यादा books की बात कर रहे हैं, right? एक से ज़्यादा की बात कर रहे हैं, तो इसलिए हमने वहां पर दीज लगाया है और दोज लगाया है. दीज आर माय बुक्स मतलब कि वो बुक्स मेरे पास में पड़ी हैं, तो इसलिए मैंने वहां पे दीज लगाया है. दोज आर योर बुक्स मतलब कि वो बुक्स मुझसे थोड़ा दूर है, तो वहां पे मैंने दोज लगाया है. और बुक्स प्लूरल है, राइट, तो इसलिए हमने दीज और दोज का यूज किया है. आई होप द डिफरेंस इज क्लियर टू यू बिटवीन दीज एंड दोज. तो ये चार हमारे डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस हैं. दिस, दैट, these, those, these are our demonstrative pronouns. This, that, these and those, ये चारों demonstrative pronouns हैं, right? This or that use होते हैं singular के साथ, and these and those use होंगे plural के साथ. This and that with singular, and these and those with plural, right? Some more example I will give you. For example, dash dress is beautiful. Dash dress is beautiful. अब dress है, मैं यहाँ पे plural का use नहीं कर रही हूँ, dress singular है, right? Dress जो है वो singular है. Dash dress is beautiful, right? तो वहाँ पर आप क्या लगाएंगे, this या that? This dress is beautiful या फिर that dress is beautiful, depends कि dress आपसे पास में है या दूर में है. अगर dress आपके पास में है तो आप बोलोगे this dress is beautiful, अगर थोड़ा सा आपसे दूर में है तो आप बोलोगे that dress is beautiful. लेकिन यहाँ पे हम these या those का use नहीं करेंगे, क्योंकि ड्रेस की बात हो रही है, एक ड्रेस की बात हो रही है, एक से ज़्यादा ड्रेस की बात नहीं हो रही है, प्लूरल की बात नहीं हो रही है. वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट प्लूरल नाउन हेयर, वी आर टॉकिंग अबाउट सिंगुलर नाउन हेयर, राइट. सो देयरफॉर दिस या डैट यूज होगा, डिपेंड्स वेदर यू आर टॉकिंग अबाउट द नियर बाय थिंग और यू आर टॉकिंग अबाउट द फार अवे थिंग, राइट. नेक्स्ट एग्जाम्पल इज डैश स्टार्स आर ब्राइट. डैश स्टार्स आर ब्राइट. Stars are plural, right? मैंने star नहीं बोले, stars बोले, stars, right? So I'm talking about plural thing here. So stars are bright. तो यहाँ पे या तो these use होगा या those use होगा. But stars are naturally they are far away from us. वो हमारे पास में तो नहीं होंगे, तो they are far away from us. तो यहाँ पर हम those लगाएंगे. Those stars are bright. Why those? पहला दोज हमने क्यों लगाया है, पहला रीज़न क्योंकि हम एक से ज़्यादा की बात कर रहे हैं, हम प्लूरल की बात कर रहे हैं, इसलिए हमने दोज लगाया है. दूसरा, स्टार्स आर फार अवे फ्रॉम अस, राइट. स्टार्स जो है वो हमसे दूर हैं, इसलिए हमने दोज लगाया है. तो दीज और दोज में ये डिफरेंस है. दीज यूज होगा हमारा जो हमारे पास में जो चीज़ें हैं, पास में अगर नाउन हमारे पास में है तो हम दीज यूज़ करेंगे, अगर नाउन हमसे दूर है तो हम दोज यूज़ करेंगे. अगर नाउन हमारे पास में है तो दीज यूज़ करेंगे, और अगर नाउन हमसे दूर है तो दोज यूज़ करेंगे. लेकिन दोनों, दीज और दोज, दोनों यूज़ होंगे, दे बोथ विल बी यूज्ड विद
plural nouns. They both will be used with plural nouns. Okay. So, मैं यहाँ पे दोबारा से एक बार बता रही हूँ. This, that, these, those. This और that use होते हैं singular nouns के साथ. These और those use होते हैं plural noun के साथ. This use होगा अगर noun हमारे पास में है. That use होगा अगर noun हमसे थोड़ा दूर है. These use होगा अगर noun हमारे पास में है. Those use होगा अगर noun हमसे थोड़ा दूर है. Right? So, these are our demonstrative pronoun. Right? अभी I am having pencil in my hand. Right? So, this is my pencil. This is my pencil. That is your pencil. Right? This is my pencil. That is your pencil. So, why I have used this here? मैंने यहाँ पर this का use क्यों किया है? क्योंकि एक तो मैं एक पेंसिल की बात कर रही हूँ. आई एम टॉकिंग अबाउट अ सिंगुलर सिंगल पीस ऑफ पेंसिल हेयर. दिस इज अ सिंगुलर नाउन. दिस इज अ सिंगुलर नाउन. मैं एक पेंसिल की बात कर रही हूँ. एक से ज़्यादा पेंसिल की बात मैं यहाँ पर नहीं कर रही हूँ. सो द नाउन ऑफ हुम आई एम टॉकिंग अबाउट इज सिंगुलर हेयर. जिस नाउन की मैं बात कर रही हूँ वो सिंगुलर है, प्लूरल नहीं है. और वो मेरे पास में है, मेरे हाथ में है, मेरे पास में है. तो इसलिए दिस का यूज हो रहा है. दिस कब यूज होगा? सिंगुलर नाउन के साथ और जब नाउन हमारे पास में है. जिस नाउन की हम बात कर रहे हैं, जिस ऑब्जेक्ट की या जिस पर्सन की हम बात कर रहे हैं वो हमारे पास में है तो हम दिस का यूज करेंगे. दैट इज योर पेंसिल. दैट इज योर पेंसिल. राइट? अब वहां पे मैंने डैट क्यों यूज किया है? पेंसिल सिंगुलर, अगेन द नाउन इज सिंगुलर है, बट द पेंसिल नाउ, अभी मैं जिस नाउन पेंसिल की बात कर रही हूँ ऑफ वो जो है वो मुझसे थोड़ा दूर में है. सो दैट पेंसिल इज योर. राइट? तो आप जब भी आप सेंटेंस बनाएंगे और जब भी आप इन चार वर्ड्स का यूज करेंगे, इन चार प्रोनाउंस का यूज करेंगे, दिस दैट दिस दोस, सो प्लीज डोंट गेट कन्फ्यूज. आप कन्फ्यूज मत होइए. ये जो सिंपल मैंने आपको यहाँ बात बताई है कि ये चारों कहाँ कहाँ यूज होते हैं, अगर आप उन चारों चीज़ों का ध्यान में रखेंगे, उन बातों का ध्यान में रखेंगे, तो आप कभी भी इन चारों वर्ड्स को यूज करते हुए कंफ्यूज नहीं होंगे. राइट? दिस, दैट, दीज, दोज, ऑल दीज फोर आर डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस. ये चारों हमारे डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस हैं. राइट? डिफरेंस सिर्फ इतना है कि दिस और दैट सिंगुलर के साथ यूज होते हैं, दीज और दोज प्लूरल के साथ यूज होते हैं, और दिस यूज होगा जब चीज पास में है, दैट यूज होगा जब चीज दूर है, दीज यूज होगा जब चीजें पास में है, और दैट दोज यूज होगा जब चीजें हमसे या एनिमल्स या प्लेसेस या ऑब्जेक्ट्स जो है वो हमसे दूर में है. राइट? आई होप द थिंग इज क्लियर टू यू. राइट? सो ये आपके डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस हैं. ये आज हमने सेकेंड टाइप ऑफ प्रोनाउन हमने डिस्कस किया है, डेट इज डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन. डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन. राइट? सो प्लीज गो थ्रू दिस चैप्टर केयरफुली, गो थ्रू दिस लेसन केयरफुली, लेसन नंबर 9. इफ यू वॉन्ट टू, इफ यू हैव नॉट सीन आर लेसन नंबर 8, डेट इज पर्सनल प्रोनाउन, प्लीज गो एंड चेक आउट दैट लेसन नंबर 8 ऑल्सो. I will give you the link of that lesson in my description below, right? Please go and see this lesson. If you have any doubt, if you have any query, your questions, please give those queries in your comment section, right? I hope you have understood this demonstrative pronoun. I will see you in my next chapter. In our next chapter, I will further discuss about the next type of pronoun. अगले lesson में हम अपना जो next प्रोनाउन है उसके बारे में डिस्कस करेंगे. राइट? हम पर्सनल प्रोनाउन कर चुके हैं, हम डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन कर चुके हैं. अब नेक्स्ट लेसन में हम लोग जो थर्ड काइंड ऑफ प्रोनाउन है हम उसको डिस्कस करेंगे. राइट? हैव अ वंडरफुल डे. कीप वॉचिंग द वीडियोज एंड प्लीज कीप शेयरिंग द वीडियोज. इफ यू हैव एनी क्वेरीज प्लीज लीव दोज क्वेरीज इन द कमेंट सेक्शन बिलो. लीव योर क्वेश्चंस इन द कमेंट सेक्शन बिलो. आई विल सी यू इन माई नेक्स्ट लेसन. हैव अ वंडरफुल वंडरफुल डे. Thank you.